वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। आप लोगों को वेलकम करती हूँ अपने चैनल पे। सबसे पहले तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दें और बेल आइकन के बटन को भी साथ साथ प्रेस कर दें। तो दोस्तों आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरी देखें ताकि आगे आने वाली और भी वीडियो से आप लोगों को इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो दोस्तों अगर आप वीडियो को पूरी नहीं देखेंगे तो आप लोगों को समझ में नहीं आएगी कि वीडियो किस टॉपिक पे बनी गई है। तो आप लोगों को ये बताती चलूँ कि आज की वीडियो जो है आप लोग देख रहे होंगे कि कौन से एप्लीकेशन पे बनाई गई है। ये है गुड नाइट रैंडम वॉइस चैट। तो ये है कि मैं आप लोगों को इस एप्लीकेशन का रिव्यू जो है वो भी चेक करा देती हूँ और आप लोगों को पता भी लग जाएगा कि मैं एप्लीकेशन कौन सी लेकर आई हूँ। तो इसका रिव्यू सबसे पहले आप लोग देखें। सबसे पहला है इसेबिला कैप्सिस। ये कहते हैं गुड नाइट इज अ सिटीजन ऐप बट यू विल कम अक्रॉस लॉट्स एंड लॉट्स of horny men of women. Sometimes you will connect to a call in a short time and sometimes spend close to an hour connecting simply because the app wants you to pay for the post to connect to call quicker. You can text voice you batch with the person but cannot send photo or video. सेकंड कहते हैं विलियम जोसेफ गुड ऐप टू वॉइस कॉल स्ट्रेंजर्स एंड यस इट्स फ्री बट इफ दे कैन somehow require all the people to put at least one photo that's verified that will be awesome. Also the height and in the messaging section if they can provide video call option and photo sending features this app will be the one and only perfect app. तो दोस्तों मैं इस ऐप के बारे में अगर आप लोगों को और भी रिव्यू पढ़ना है तो आप नीचे जाके सी और रिव्यू पे क्लिक करेगा और भी रिव्यू आप लोगों की आ जाएंगी। तो दोस्तों मैं आप लोगों को इस ऐप के बारे में बताती चलूँ कि अबाउट दिस ऐप में है टॉक टू स्ट्रेंजर्स वॉइस चैट विद रियल पीपल अराउंड द वर्ल्ड। डाउनलोड द ऐप फॉर फ्री। Want to experience deep late night talk instead of swipe left and right every night before you sleep? Lonely at night but can't decide who to call? Find your soulmate at Goodnight. Try Goodnight and instant random voice chat app and join our 8 million users all around the world. Voice create feelings and feeling create love. All your connections are just one click away. Dating simulator make meaningful connections with real people every day and every night 24 hours for free. What are you waiting for? देख सकते हैं आप इन्होंने बहुत सारी चीज़ें इस पे ऐड की हुई है जिससे आप लोग इजीली अपने एप्लीकेशंस को इंस्टॉल करके उसके बारे में पढ़कर आप कर सकते हैं। रेट आप देख सकते हैं कि कितना है। रेट फॉर 18 प्लस and content at app info version updated on download size required as offered by compatibility for your active device भी देख सकते हैं और वर्जन भी देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोगों को ये एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है या ये एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है तो वो भी तरीका मैं आप लोगों को बताती चलूँगी, लेकिन ये पहले आप लोग इंस्टॉल करने से पहले ये सारी चीज़ें जो है वो पढ़ लीजिएगा ताकि आप लोगों को आगे एप्लीकेशन यूज़ करने में कोई मसला ना आए और आप लोग इजीली ये एप्लीकेशन जो है यूज़ कर सके। तो दोस्तों अगर आप लोगों को एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है तो इंस्टॉल के बटन को प्रेस करें और एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाएगी। तो आई होप आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अपना ख्याल रखिएगा। टेक केयर। अल्लाह हाफ़िज़।